लिंद्री, कदाचित तुम्हारे गंधर्व पति अभी तुम्हारे सामने आकर तुम्हारी रक्षा करना उचित नहीं समझते। और यह भी समझ लो, क्षमा से उत्तम कोई धन नहीं। क्षमा ही सत्य है, क्षमा ही दया है, क्षमा ही तपस्या है, क्षमा ही धर्म है। तुम्हारे पति ये अवश्य जानते हैं कि तुम्हारे साथ यहां क्या हुआ। निर्णय उन पर छोड़ो और जाकर महारानी के केश समारो, क्योंकि अभी तुम्हारा यही कर्तव्य है। हे कंक, मैंने आज तुम्हारी समझदारी का लोहा मान लिया, क्योंकि मैं तो समझ ही नहीं पा रहा था कि मैं शैलेंद्री से क्या कहूं। यदि ये कंक बीच में ना बोल पड़ता और यदि आप ये सोच भी लेते कि आपको मुझसे कहना क्या है, तब भी आप कीचक से कुछ नहीं कह सकते थे। अरे शैलेंद्री, तुम्हें ये क्या हुआ? जानकर अनजान मत बनिए महारानी जी। अपने भाई के भवन में तो स्वयं आपने ही भेजा था ना मुझे। हाँ, मैं तुम्हारी अपराधिनी हूँ। मुझे भाई के मोह ने विवश कर दिया था और मैं विवशता के उसी क्षण ये भूल गई थी कि स्त्री की मर्यादा किसी भाई के मोह से भी अधिक मूल्यवान होती है। यदि तुम कहो तो मैं तुम्हें छूने के अपराध में कीचक को कड़ा दंड दिलवा दूं। आपके दंड देने से मेरे अपमान का घाव नहीं भरेगा महारानी। कीचक ने केवल मेरा अपमान ही नहीं किया है, मेरे शक्तिशाली पतियों का भी अपमान किया है। अब आप उसकी गिनती जीवितों में ना कीजिए महारानी जी, और उसके क्रियाक्रम का प्रबंध आरंभ कर दो, क्योंकि वो कल का सूर्य उदय होता नहीं देखेगा। मैं आपके भाई को श्राप नहीं दे रही हूं, क्योंकि वो तो मेरे श्राप के योग्य भी नहीं। मैं तो आपको कीचक की मृत्यु की सूचना दे रही हूं, और उसका शव देखे बिना ना तो मैं अपने होठों से निकलकर सूख जाने वाले ये लहू पोंछूंगी, और ना ही वस्त्र बदलूंगी, और ना ही स्नान करूंगी। ऐसे कठोर शब्द ना बोलो शैलेंद्री। मैं ये कठोर शब्द इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इससे कठोर शब्द मेरी शब्दावली में नहीं है। क्षमा दया है शैलेंद्री, क्षमा धर्म है, क्षमा तीर्थ है, सत्य है। मेरे भाई को क्षमा कर दो शैलेंद्री। आप ये अपमानित वस्त्र पहनकर, अपने होठों पर ये मेरा लहू लगाकर यदि आदेश दे सकती है तो ये आदेश दीजिए। मैं उस शुद्र राक्षस को क्षमा कर दूंगी। क्या आप ये कर सकती है महारानी? यदि नहीं तो अपनी आंखों से कहिए कि वो आपके भाई कीचक के शव पर रोने की तैयारी करें। ऐसा नहीं कहते शैलेंद्री, ऐसा मत कहो। मेरी सरे आम जाती हुई पिया बना बचे, पिया बना बचे। इब इज्जत, इब इज्जत, इब इज्जत थारी बहू की किसी भाव ना बचे। इब इज्जत थारी बहू की किसी भाव ना बचे। हो दीवाना कीचक दाना कुकर्म कर
प्रकार चैन से सोने वाले सर्वश्रेष्ठ गदाधर भीम, जिस शूरवीर की पत्नी का इस तरह भरी सभा में अपमान हुआ हो, उसे इसी तरह ही सोना चाहिए। अगर तुम स्वयं अपना शव नहीं हो तो उठो, उठो। अगर भ्राताश्री ने मुझे न रोका होता तो मैं उसे वहीं पर ऐसे चीर डालता जैसे आरी लकड़ी को चीर डालती है। मैं तुमसे ये कहने आई हूँ कि तुम लोग इस दृश्य को कब तक यूं ही सहन करते रहोगे? हे कुंती पुत्र, मुझे एक कारण तो बताओ। हे कुंती पुत्र भीम, ये 5 शूरवीरों की 5 पांडवों की पटरानी, मेरे उन शूरवीरों की दशा तो देखो। उनकी गर्दन में भारी पत्थरों से भी भारी धर्मराज युधिष्ठिर के पासों का बोझ है और वो अपमान के गहरे समुद्र में डूबे हुए हैं। मेरी बात तो सुनो पांचाली। नहीं, आज तुम मेरी बात सुनो। मैं वो अभागन हूँ जिसे 5 पतियों ने अग्नि को साक्षी मानकर उसकी रक्षा की प्रतिज्ञा की थी। कहाँ है वो प्रतिज्ञा? कहाँ है? साक्षी इतिहास है, नहीं कदम कभी हटाया है। क्षत्रियों ने मर्यादा पर शीश सदा कटाया है। असल नहीं वो खून है जो घात कौम से करे, हौसला हमारा भी पहाड़ से टकराया है। धिक्कार है मेरे बाहुबल पर, धिक्कार है अर्जुन के गांडीव पर, किंतु दुर्योधन की जंगा तोड़ने और तुम्हारे केसों के लिए दुशासन की छाती का लहू लाने के लिए हमारे अज्ञातवास का सफल होना जरूरी है पांचाली। यही कारण है कि राजसभा में बड़े भैया ने मुझे रोक दिया था। तो क्या तुम ये कहना चाहते हो कि मेरे इस अपमान का विष तुम चुपचाप ही पी जाओगे? 1000 बार भी हम दुश्मन के सहकर मुस्कुराते हैं, हमारे हौसले तूफान की हस्ती मिटाते हैं। यकीन हो तो देख लो, इतिहास बोलेगा हमारे जिस्म से टकरा के खंजर टूट जाते हैं। चली जा चुपचाप महल में, दिल में घर ले धीर तू नीर बहावे ना, रुदन मचावे ना, मेरे सामने हो मेरी वीर। चली जा चुपचाप महल में, दिल में घर ले धीर तू नीर बहावे ना, रुदन मचावे ना, मेरे सामने हो मेरी वीर। सुन ले गावे रात भूप घनी, हो जागी लाचारी, करते देगा काट हमें तू, बात मान ले मारी। सुन ले गावे रात भूप घनी, हो जागी लाचारी, करते देगा काट हमें तू, बात मान ले मारी। नारी माया ढलती छाया, राजा कति फकीर तू नीर बहावे ना, रुदन मचावे ना, मेरे सामने हो मेरी वीर। कहाँ रह से कीचक की कोई कुटिया मन बता दे, कर 16 सिंगार मने तू दुल्हन नहीं बना दे। कहाँ रह से कीचक की कोई कुटिया मन बता दे, कर 16 सिंगार मने तू दुल्हन नहीं बना दे। यादे खाना मने पुछाना, उस कुटिया के तीर तू नीर बहावे ना, रुदन मचावे ना, मेरे सामने हो मेरी वीर। सुन के तेरी बात द्रौपदी, आ गया मन पसीना, किचक
रुदन मचावे ना मेरे सामने हो मेरी वीर। उस पापी ने मजा चखा दूं बड़ उसकी घरियाली, मेरे होते लात मार जा तन्ने दे जगाली। उस पापी ने मजा चखा दूं बड़ उसकी घरियाली, मेरे होते लात मार जा तन्ने दे जगाली। गावे टोली स्वर में बोली संग में ले रजवीर, तू नीर बहावे ना रुदन मचावे ना मेरे सामने हो मेरे वीर। चाली जा चुपचाप महल में दिल में धर ले धीर, तू नीर बहावे ना रुदन मचावे ना मेरे सामने हो मेरी वीर। सामने हो मेरी वीर, मेरे सामने हो मेरी वीर। ये अपमान सहन करने योग्य नहीं है कुंती। यदि तुम ये चाहती हो कि वो कल का सूर्य उदय होता न देखे, तो वो उदय होता नहीं देखेगा। तुम कीचक से जाकर कहो कि तुम उस पर मोहित हो गई हो, किंतु तुम अपने गंधर्व पतियों से डरती हो, इसलिए आज रात को तुमसे नृत्यशाला में आकर मिले, मैं उसका वहीं मृत्यु से परिचय करा दूंगा। गाओ, तुम तो गायन विद्या में भी निपुण हो। हे महारथी, आप इस असहाय के जीवन के शत्रु क्यों बने हुए हो? मेरी गंधर्वपति आपका तो कुछ नहीं बिगाड़ सकते, परंतु मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। यही तो कारण है कि आपको देखकर अपने होठों पर आई मुस्कान को भी पीछे धकेल देती हूँ। पता नहीं यहाँ भी उनका कौन गुप्तचर हो और जाकर लगा दे। तुम उनकी चिंता ना करो शैलेंद्री, मैं उनका वध कर दूंगा। मेरे मन की बात सुनो, हम लोग छिप के मिला करेंगे, किसी को कानो कान खबर भी नहीं होगी और हमारे प्रेम का तो पता भी नहीं चलेगा। यदि आप ये मान ले तो मैं आपकी हो जाऊंगी। तुम्हें पाने के लिए मैं सब कुछ मान सकता हूँ शैलेंद्री। तो फिर आज रात नृत्यशाला में आइए, मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगी। से महचूर होया पल पल ही होरी बहरी। आज बनाऊं हूर परी ने अपने प्राणा प्यारी। इस दिन से महचूर होया पल पल ही होरी भारी। आज बनाऊं हूर परी ने अपने प्राणा प्यारी। स्वर्ग से सुंदरता न्यारी में, स्वर्ग से सुंदरता न्यारी में बह गया प्रेम धार में। सुगढ़ सुंदरी से लंधरी
कबूत सवारी इश्क की दे दे मने दवाई। मृग नहनी सी परी स्वर्ग की कर दे मन की चाई। इसकी कबूत सवारी इश्क की दे दे मने दवाई। होती नहीं समाई जल्दी पहुंचू नट द्वार में। सुगल सुंदरी से लंदरी के डूबा होया प्यार में। हाँ सुगल सुंदरी से लंदरी के डूबा होया प्यार में। नशा प्रेम के फंदे हमें वह काटने वाली होगी। ऋषि पाल सिंह मेरा नाचन नाटने वाली होगी। नशा प्रेम के फंदे हमें वह काटने वाली होगी। ऋषि पाल सिंह मेरा नाचन नाटने वाली होगी। दुख बांटने वाली होगी और दुख बांटने वाली होगी। बनूस का चाटुकार में सुगल सुंदरी से लंदरी के डूबा होया प्यार में। ओ सुगल सुंदरी से लंदरी के डूबा होया प्यार में। चलू नृत्यशाला में बैठी होगी इंतजार में। सुगल सुंदरी हो सुगल सुंदरी से लंदरी के डूबा होया प्यार में। मैं सुगल सुंदरी से लंदरी के डूबा होया प्यार में। अंधेरा ओढ़े हुए ये सन्नाटा कितना भावुक है। हाँ, किंतु कुछ क्षण में हमारे मिलन का प्रकाश फैल जाएगा और उस प्रकाश में तुम्हें मेरा कुछ और ही रूप नजर आएगा। करावादा शैलेंद्री ने ठीक टाइम पे आगी। भाग जाग गए मेरे भी तू वादा मेरा निभागी। करवादा शैलेंद्री ने ठीक टाइम पे आगी। भाग जाग गए मेरे भी तू वादा मेरा निभागी। वादा मेरा निभागी। कर ले खूब बिछाड़ मेरिया, घूंघट खोल दिखाऊं। मैं तेरे प्रेम का दीवाना आज दिल की प्यास बुझाऊं। तेरे प्रेम का दीवाना आज दिल की प्यास बुझाऊं। बन जाऊं गोरी तेरी या बनूं जान की भागी। मैं तो मरा पड़ा तेरी सुगढ़ श्यान पे। न सूरत मने सतागी। सूरत मने सतागी। सेज सजी प्यारी तेरी कर रोल मखोल प्यार में। तेरे दर्शन हो गए सैलंदरी होया डामा डोल प्यार में। हाँ दर्शन हो गए सैलंदरी होया डामा डोल प्यार में। तेरी नार में बन जाऊं आज मौत शीश पे छागी। आज अदा मारगी तेरी हो गया प्रेम का मैं बैरागी। प्रेम का मैं बैरागी।
इश्क प्रेम की सैलंदरी तू आज पाट देखाई। हाँ, इश्क प्रेम की सैलंदरी तू आज पाट देखाए। गजा शीश पे छाइया तू हीरा मर्द अभागी। तेरा केले वर्गा गात इश्क की काया में लो लागे, काया में लो लागी। हसरत खूब मिटा लेना कोई कसर न रहे दीवाने। ऋषि पाल के सुनवा दे तू मने सुरीले गाने। हाँ, ऋषि पाल के सुनवा दे तू मने सुरीले गाने। अनजाने में भूल गया सब इश्क प्रेम के बाकी। मेरे प्रेम की झाल उठे सुंदर जो सूरत मन लुभागे, सूरत मन लुभागी। करवायदा शैलेंद्री ने ठीक टाइम पे आगी। भाग जाग गए मेरे भी वादा मेरा निभागी। हाँ, भाग जाग गए मेरे भी तू वादा मेरा निभागे, वादा मेरा निभागी। मेरी बाहें तुम्हारे गले में पड़ने के लिए व्याकुल हैं शैलेंद्री। तो तुम्हारी बाहों को रोक कौन रहा है? बस इसी क्षण की तो प्रतीक्षा थी, बस इसी क्षण के लिए तो मैं व्याकुल हो रहा था। बाहें तो मेरी तेरे गले में पड़ने के लिए व्याकुल हैं कीचक। प्रसन्न हो ना पांचाली? हाँ कुंती पुत्र, मैं प्रसन्न हूँ। पांचाली, तुम्हें ध्यान नहीं कि तुमने मुझे लाक्षागृह की याद दिलाई थी। लाक्षागृह में अग्निदेव को मैंने वचन दिया था कि यदि अग्निदेव आज हमें जलने से बचा दिया तो मैं तुम्हें 105 भेंट दूंगा।